लगाई। हेलो दोस्तों, आप देख पा रहे होंगे हीरो सुपर स्प्लेंडर BS6 है, जिसमें कि टाइमिंग चेन का आवाज़ है। और वो आवाज़ को अभी हम ठीक करने के लिए टाइमिंग चेंज को चेंज करेंगे, और वो टाइमिंग चेंज करने के बाद इसका साउंड सही हो जाएगा। कस्टमर का कहना है कि बहुत आवाज़ हो रहा है, तो इस काम को लगा कि टाइमिंग चेन में ही आवाज़ है। टाइमिंग चेन और जो एडजस्टर है दोनों को हम चेंज कर देंगे। चेंज करने के बाद उसका फिर हम चेक करते हैं कि इसका आवाज़ सही होता है या नहीं। एक बार इसका आपको हम आवाज़ सुनाते हैं, कैसा आवाज़ है इंजन का। इसका आवाज़ सुन लीजिए पहले। ज़्यादा कुछ खास ख़राब आवाज़ नहीं है, लेकिन फिर भी कस्टमर का कहना है कि हमको आवाज़ और इससे भी ठीक करना है, तो उसको हम टाइमिंग चेंज करेंगे। चेंज कर देंगे तो फिर इसका आवाज़ सही हो जाएगा। तो इसको हम खोलते हैं। चलो खोलो इसको। इसका टाइमिंग चेंज करने के लिए ये वाला तो पल्ला खोलना ही होगा, मैग्नेट वाला। उसके बाद इसका फ्यूल टैंक भी उतारना पड़ेगा, क्योंकि इसका जो हेड है, हेड के ऊपर नट ऐसा कुछ आता है, खोल नहीं पाता है। इसका हमको टैंक जो है, फ्यूल टैंक खोलना होगा। खोलने के बाद ही इसका हम टाइमिंग चेंज कर सकेंगे। चलो ठीक है। मैग्नेट खोलो। उतना नहीं रखा। उसको अंदर बैठेगा। स्कूल में कहा कि डुबा मोबाइल मचाना है। एक बार जहाँ से निकल चुपचाप रहो। बाहर ही आ रहा है। इसका दाम 120 रुपया है। और ये वाला जो नया टाइम इंजन हम लगा रहे हैं, इसमें पुराना तो खोल दिए हैं। डालो इसको। पेट लगाओ। दोस्तों, आप देख पा रहे होंगे हमारा एक मैकेनिक का हाथ कट गया ये टाइमिंग चेंज को चेंज करने क्रम में। इसका जो इसलिए कभी टाइमिंग चेंज करें, इसमें आराम से देखते हुए करें। इसका जो पल्ला है उसमें लग गया था, लगने के बाद इसका उंगली कट गया। अब बहुत इसको हम अभी टॉप कर लिए हैं यहाँ से, और यहाँ से आप देख पा रहे होंगे टॉप करने का सिंबल दे दिया है। अभी इसको हम टॉप कर दिए हैं। टॉप करने के बाद इसका एडजस्टर जो है उसको हम पूरा नॉर्मल कर देंगे और टाइम इंजन को टाइट कर देंगे।
हाँ दोस्तों, पहले कैम भी चेक कर लें, पहले कैम फ्री है या नहीं। ऐसे टाइट कर दें टाइमिंग चेन तो सब जड़ जाएगा। आप देख पा रहे होंगे वो उनका पूरा टॉप हो गया ऊपर, नीचे भी पूरा टॉप है, यहाँ भी टॉप है, वहाँ भी टॉप है। गाड़ी एक घट ऊपर करना पड़ेगा। एक घट ऊपर, गलती हो गया, एक घट ऊपर होगा। और टाइमिंग जब भी लगाएं इसको ध्यान रखें, अगर टॉप में रहेगा प्रॉपर तो गाड़ी एक किक में स्टार्ट होगा और पिकअप वगैरह का प्रॉब्लम भी नहीं होगा। टॉप में है आप पूरा टॉप में? हाँ टॉप में, ठीक है। चलो टाइट करो। वहाँ कर मतलब पहुँच गई। काम नहीं, छोटा काट काम है, तुरंत कर दिया। सेल का पिन लगा, चल टाइट कर लेते हैं, उसके बाद लाएगा। हो जाएगा। देख पा रहे हो क्या जुगाड़ लगा कर टाइट कर रहा है। चलो हो गया, तोड़ना मत। तो इसको फिट कर दिए, फिट करने के बाद अब इसका ऑन करेंगे, ऑन करने के बाद इसको स्टार्ट मारेंगे। हो गया है, अब इसका साउंड सुन सकते हैं आप, कितना स्मूथ साउंड हो गया है इसका। अब देख पा रहे होंगे साउंड पहले से बहुत स्मूथ हो गया है टाइमिंग चेंज करने के बाद। इसका साउंड पूरा स्मूथ हो गया है। अब आवाज़ उस तरीके से नहीं आ रहा है, एकदम आवाज़ गाड़ी का सनसनाहट हो गया पूरा। अब गाड़ी में कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसको आप फिट करके कस्टमर को डिलीवरी कर देंगे।